ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖਾਂ ਨਮ ਸੀਗੀਆਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਨ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਨ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਖੋਹ ਲਏ ਸੀਗੇ ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਸਰ ਇਹਨੂੰ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 11 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਸਰ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾਂ 2 ਸਾਲ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਅੱਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਜਨੀ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਦੁੱਖ ਕੱਟੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋੜੀਪਤੀ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਝੋਲੀ ਭਰ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿ ਸਕਾਂ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕੋਟਾਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਕੋਈ ਝਮੇਲੇ 'ਚ ਫਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਉਹਦੀ ਵਾਹ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਤਾਂ ਅਖੀਰ ਫਿਰ ਇਹ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਘਰ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵਾ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸਾਹ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਵੈਸੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਬਟ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਕਰੈਕਟਰਲੈਸ ਲੇਡੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਰੋਕਦੇ ਸੀ ਉਹ ਰੁਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹੈਗੇ ਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਬੇਸ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਨੂੰ ਰਸਤੇ 'ਚੋਂ ਹੀ ਹਟਾਤਾ ਜੇ ਇਹ ਭੈਣ ਸੱਚੀ ਆ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ ਇਹ ਭੈਣ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਘਰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਇਹਦੀ ਸੱਸ ਕੋਲ ਵੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਕਿ ਚੱਕਰ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਮਸਲਾ ਵਾ ਜੇਕਰ ਇਹ ਭੈਣ ਸੱਚ ਆ ਔਰ ਵਾਕੇ ਹੀ ਲੜਦੀ ਪਈ ਆ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਪਤੀ ਦੇ ਇਨਸਾਫ ਵਾਸਤੇ ਪੁੱਤ ਕਪੁੱਤ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮਾਂ ਕੁਮਾਂ ਹੋਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਫਿਰ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਵੈਸੇ ਫਾਦਰ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਿਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ 2 ਸਾਲ 2 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸੀਗਾ ਬੇਟੀ 4 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ ਜੇਕਰ ਇਹ ਭੈਣ ਸਹੀ ਆ ਫਿਰ 2 ਮਾਵਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇੱਕ ਉਹ ਮਾਂ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤ ਮਾਰਤਾ ਦੂਜੀ ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਤਰਸ ਰਹੀ ਆ ਅੱਜ ਮਾਵਾਂ ਦਾ 2 ਰੂਪ ਦੇਖ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਔਰ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਘਰ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰੀ ਇਹ ਦੀਵਾਲੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਵੇਖੇਗੀ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸੀ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨਾਤਮਕ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਏਗੀ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਕੇ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾਂ ਆਪਣੇ 11 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵਿਛੜੇ ਹੋਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਰੋਂਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਭਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਸੀਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹ ਭੈਣ ਉੱਥੇ ਕਿਉਂ ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਲੋਕ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਾਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਕਈ ਪਿੰਗਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਧਾਰਨਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕਊਏ ਸੀਗੇ ਉਹ ਵੀ ਹੰਸ ਇੱਥੋਂ ਬਣਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਸੀ ਭੈਣ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੀਰ ਜੀ ਭੈਣ ਜੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖਾਂ ਨਮ ਨੇ ਕੀ ਕਾਰਨ ਕੀ ਆ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਰ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਨ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਸਰ ਮੇਰੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਨ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਦਾ ਕਾਰਨ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਸਹੁਰਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਖੋਹ ਲਏ ਸੀਗੇ ਹਾਂਜੀ ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਸਰ ਇਹਨੂੰ ਨੀਅਰ ਅਬਾਊਟ 11 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਸਰ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾਂ 2 ਸਾਲ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ 15 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚੇ ਉਦੋਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਕਿ 2 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋ
लेकिन किस तरह फिर दिमाग च की आया कि तुसी अंदर बैठे सीगे, तुहाडी अखां नम सीगियां, की दिमाग च चल रहा सी उस वेले? सर मेरी तो अकाल पुरख अगे यही अरदास गुरु रामदास महाराज जी अगे परमात्मा जिदा कि तुसी ए रजनी दे मतलब कि दुख कट्टे ने उहदे कोड़ीपति नूं मतलब कि वो इत्थों मतलब कि ठीक हो के गए ने, उदा ही मेरा भी मेरी भी झोली भर दो मेरे बच्चों नाल, मेरे भी बच्चे मैनूं मिल जाण, मैं अपने घर दे विच अपने बच्चों के नाल जाके रह सकां। किन्ना क औखा लगता है? मेरे ख्याल वीर जी ने भी आ गए ने संस भाई लुधियाना ग्रुप तो ने, वीर जी भैन आ जाओ तुम भी आ जाओ इधर आ जाओ मेरे लागे। अक्सर ही तुहानू अचानक ही असी कॉल फोन कर लिता तो शायद तुहाडे नाल जिहड़ी सी गलबात हो गई, आ जाओ इत्थे बैठ जाओ। भैन इन्हां दी वीडियो सोशल मीडिया से काफ़ी वायरल हो रही है और ये बेसिकली मोगे तो ने ते लुधियाने इन्हां दी मैरिज हुई है जो इन्होंने मैनूं हजे तक दस्या, और इन्हां दी ये कहते कि 11 साल हो गए साढ़े बच्चों नूं सानूं मिलन नहीं दिता जा रहा, की कारण समझ इस पिछे? और ये कह रहे हैं कि प्रशासन भी इन्हां दी जिहड़ी सुनवाई नहीं कर रहा किसी जगह पर। हाँ वेखो गुरप्रीत जी, गल इस तरह कारण तो मैं नहीं जानता भैन कौन है कौन नहीं, फोन किया मुलाकात हो गई। हाँ जी कारण तो भैन दस सकते कारण की है, पर जदों भी कोई खास करके गुरु घर आता ना तो हमेशा गुरु घर दो चीज़ा करके लोग आते हैं, दुख करके ज भुख करके। नैचुरली आ भैन चंगे भले घर की वेखन लगती है, पढ़ी लिखी लगती है, तो सो मैं लगता वा कि भैन दुख करके आई आ। गुरबाणी का जिम्मे माँ वाक भी जाको मुश्किल अत बने ढोई कोई ना दे, लागू हो दुश्मना साख भी भज खड़े, सबे भजो आसरा चूके सब असराओं चेत आवे सपार बनम लगे ना तत्ती वाओ। जो दुनिया दियाँ कोटा कचहरिया ज कुछ भी भैन भरा कोई झमेले फसया हों तो जो कित वाह पेश नहीं चलती तो अखीर फिर गुरु रामदास का घर ज गुरु घर यहोजा वा कोई भी होवे, चाहे वह पिंड का ही होवे, जिते जाके बंदा जो अपने सारे से छड़ के जाता ना तो गुरु साहब कोई ना कोई कृपा करते हैं। मैनू नहीं पता था मसला की है। इन्हों के 11 साल तो हो गए जी इन्होंने हसबैंड का, इन्हों के कहने के मुताबिक कि मुद्दा पहले मर्डर किया गया, उस तो बाद बच्चिया जगह बच्चे जोड़े से इन्हों के परिवार वालों इन्होंने दूर कर दिए गए, हसबैंड का हाँ जी हसबैंड का कतल किया गया इन्हें सस वालों तो गला घोट। हाँ जी और कहते कि उस बाद जो मेरे बच्चों भी मैंने मिलन नहीं दिता जा रहा, तो मैं चाहना कि मैंने इन्होंने लुधियाने का ना लिता तो मैंने तुहाडा याद आया कि क्योंकि असं अक्सर तुहानू मिलते भी रहने, तो मैं कहा कि चलो तुहाडी मदद किसी ना किसी जगह पर कर देंगे। तुसी लगता है कि इस तरह दी मावां जिहड़ियां ने जिहड़े अपने बच्चों के कतल कर रही ने जां इस तरह दी चीज़ां ने जां मैं ये भैन रो रही सी वीडियो वायरल हो रही है साढ़े तक पहुँची, की लगता है तुहानू की होना चाहिए इहदे पिछे दुनियावी अदालतां नूं छड्ड के? देखो गुरप्रीत जी पुतक पुत हुंदे तां मैं सुणिया मावां कमावां हुंदियां नहीं सुणिया, बाकी कोई गल नहीं जे गुरु रामदास सच्चे पातशाह दे घर ये भैन आई आ साडी भैन आ, असीं गुरु दे सिख हाँ, गुरु दे पुत्तर हाँ असीं, तो जदों भी आ कोई गल नहीं इन्हां दी भैन नाल रफ्तार नाल काम करदे आ, पुछदे आ जिन्नी भी वाजब मदद होएगी करांगे। जे ये भैन सच्ची आ तां गुरु दीआं फौजां मेरे नाल आ, ये भैन नूं उहदे घर बिठा के इहदी सस कोल भी जावांगे, पुछांगे भी इहदे बच्चिआं नूं भी पुछांगे कि चक्कर की है की मसला वा। जेकर ये भैन सच आ और वाकई ही लड़दी पई आ संघर्ष के खिलाफ जां अपने पति दे इंसाफ वास्ते, पुत कपुत होवे जां मां कमा होवे ये तो सारा फिर भैन भरावों को पता लगेगा आने वाले दिनों। मैं कल ही सीपी साहब नाल लैके भैन में मिलांगा एक दो दिनों प्रशासन को, कोई भी काम करांगा कानून के दायरे समा लग सकता, जब तक भी मतलब दुध दुध पानी का पानी नहीं हो जाता तद तक मेरे वीर थोड़ा जहाँ सानू इंतजार दा करना पैना, अदरवाइज जेकर ये भैन बिल्कुल सच आ क्योंकि ये कुछ शक भी नहीं है, साड़ियां पंजाब दियां भैनां दी दुर्गति बहुत वड्डे लैवल पर हो रही है, जे तो चुप करके वो अपनियां मतलब कितना दुख जिहड़ियां छपा लैंदियां वा तां बुरियां वा, जिहड़ियां सामने आ जांदियां वा तां भी बुरियां वा, है ना सारियां नहीं पर बहुतांत इदां वेखण नूं आ रहा। तो इस करके जेकर जिन्नी भी वाजब ये भैन की मदद हो सकी, जे इहनूं घरों बेघर किया होया वा तां गुरु रामदास दे घर बैठे हाँ, घर फिर पैर पावांगे जे भैन नूं इहदे घर पहुँचा के। बस बिल्कुल बिल्कुल भैन जी हुण लगता है क्योंकि गुरु रामदास साहब ने लगता कि वास होने लई अचानक ही दविंदर वीर उन्होंने फोन किया, अमृतसर च ही सीगे तुहाडी गलबात जिहड़ी सुनी गई है कि लगता कि कुछ ना कुछ गुरु साहब की कृपा हुई है जी। बिल्कुल हाँ जी, जे वीर जी कह रहे ने जरूर ये हैल्प करनगे मेरी, क्योंकि मैं इन्हों का पहला नाम सुनिया सी पर मैं इन्होंने जानती नहीं सी, बाई फेस नहीं जानती सी इन्हां नूं। ते भैन जी मैं पूरी तुहाडे नाल गल भी नहीं कर पाया क्योंकि अचानक ही वीर जी उन्होंने फोन किया तो अकाल तख्त साहिब ते सीगे आ गए,
असल दे विच जिवें तुसीं दस्सिया कि हसबैंड दा मर्डर कर दिता गया, बच्चों मिलन नहीं दिता जा रहा। एक माँ जिहड़ी आ अपने बच्चों का कतल कर रही है, दूसरी माँ अपने बच्चों नूं भाल रही है, दोनों च की फर्क तुहानूं नज़र आ रहा? क्योंकि अक्सर ही मावां पुत कपुत हुंदे, जिवें वीर जी ने कहा कि सुनिया मावां कमावां नहीं कदियां होईयां सी, किस तरह तुहानूं लगा कि इह कतल जिहड़ा सीगा उह कीता गया तुहाडे हसबैंड दा? खास सर मैं जितों तक मैनू लग रहा कि सर मेरे हसबैंड उन्होंने रोकते सी मेरी मदर इन लॉ नू, मतलब कि मैं वैसे गुरु घर बैठ के कहना तो नहीं चाहिए है, बट शी इज़ करैक्टरलैस लेडी, ठीक है, वो रोकते सी, वो रोकती नहीं सी, ठीक है जी। देखो अपने घर से ये काम नहीं चलते है सर, ठीक है, और उस बेस से उन्होंने मतलब कि मेरे हसबैंड रस्ते चो ही हटाता कि ना कोई रोकने वाला हो, ना टोकने वाला हो, जिदा लाइफ चलती है चलाओ। तो जो तुम दुनियावी अदालतां छड के इत्थे पहुंचे हो, फिर किस तरह के माहौल च रहा कि हाँ भाई ये जी सुनवाई जी हो सकती, जिवें तुसीं रजनी की गल की उस तो बाद नाल ही इस टाइम ही जिवें उन्हां दा कोर्ट कटिया गया उस टाइम ही समझते कि बच्चे हुण मिलते हुए नज़र आउणगे, कोई खुशी आएगी उस घर दे विच? बिल्कुल सर, जिहड़ा गुरु रामदास महाराज जी दे घर आ गए ना, और उहदे दुख सारे उन्होंने आप ही कट देने। और जदों त्यौहार होंगे ने, हुण त्यौहारां दा सीज़न भी आ, दिवाली होंगी है, बच्चों का बर्थडे होंगे, तुहाडा होंगे, तुहाडे मरहूम जिहड़े पति ने उन्हां दा बर्थडे होएगा, उन्हां दा कोई डैथ एनिवर्सरी होगी, उदों बच्चों नूं याद करते, उदों याद करते फिर मन च की रहिंदा, विचार की रहिंदा? सर तकलीफ तो बहुत होंगी है, क्योंकि बच्चे तो बच्चे ही होंगे ने, माँ माँ होंगी, बच्चे बच्चे होंगे ने। देखो जो बच्चे का बर्थडे होंगे ना, मैनू कल्ली नूं सैलीब्रेट करना पैंदा, ठीक है ना, और उस टाइम तो मैंने पूछ के नहीं देख सकता कि मेरी की हालात होंगे ने। अखा तो थोड़िया हूँ भी नम ने, क्योंकि बच्चों माँ ने पालिया, 9 महीने पेट च रख के जन्म दिता हूँ, वो दर्द असं भी समझ सकते हैं कि लगता है कि वह जरा समा सीगा, जां तुहाडे पति जिहड़े सीगे उह तुहाडे नाल सी, उदों वधिया समा सीगा, उस तो बाद ही समा चेंज होया सारा? बिल्कुल सर, हसबैंड मेरे बहुत वधिया सीगे, और बहुत वधिया रखते सी मैनू और मेरे बच्चों। मेरे बच्चों ने भी वैसे फादर का कुछ नहीं देखा, जिस टाइम पर मेरे हसबैंड का कतल होया सी, मेरा बेटा 2 साल 2 महीने का सीगा, बेटी 4 साल की सी। उस तो बाद फिर कोर्ट केस किया जिसे इंसाफ लैन वास्ते, रोवो ना भैन जी, कोई गल नहीं, गुरु रामदास जरूर कृपा करेगा, कोई गल नहीं, रोवो ना तुसी। कि उस तो बाद कोर्ट केस वगैरह कुछ किया बाद उस टाइम? हाँ जी सर, मैं कोर्ट केस किया सीगा, बट कोर्ट ने मैनू ये कहता कि थोड़े कोल जॉब नहीं हैगी, क्यों देखो जिहड़ी एक माँ हुंदी ना, वो अपने बच्चों घर च पोचे ला के भी पाल लैंदी है। मैं पढ़ी लिखी सी, आई एम ग्रेजुएट, ठीक है, मैं अपने बच्चों नूं कितें भी जॉब करके पाल सकती सी, पर कोर्ट ने उत्थे भी मेरी कोई सुनवाई नहीं की हैगी। की कारण की समय ते कोर्ट दे विच उत्थे ते किसे दी चलती नहीं, की लगता कि कुछ की कारण की रहा, सब ते कुछ दिमाग च आ रहा कि नहीं आ रहा कुछ भी दिमाग च? क्योंकि सर जिस हिसाब दी वो लेडी है सर, वो उसकी जान पहचान बहुत आ, क्योंकि यहोजे बंदे की जान पहचान बहुत ज़्यादा होंगी है, और असं एक नॉर्मल फैमिली तो बिलोंग करते हैं, साड़ी इन्नी जान पहचान नहीं, साड़ी तो सिर्फ गुरु रामदास महाराज जी की अरदास होंगी है बस। तो जो हूँ आस जागी है कुछ बच्चे मिल जाएंगे, क्योंकि वीर जी ने कह रहे कि घर भी दवाया जाऊगा, जितने घर तो बाहर कढ़िया गया 11 साल, कहते होंगे कि रामचंद्र जी ने भी 11 साल का बनवास है, कि लगता कि बनवास कटिया जाऊगा हूँ तुहाडा? बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी वीर जी कह रहे हैं, ठीक है, साडे निहंग सिंह गुरु की लाडलियाँ फौजा खड़ियां ने पिछे, ये सारे मेरे नाल हैल्प करनगे मेरी, तो जरूर मेरा मतलब कि कह दो एक बनवास कटने वाला ही बच्चों लैके आओगे दरबार साहब मतलब? बिल्कुल सर, मेरे पातशाह का घर है, मैं जरूर लैके आऊँ। बिल्कुल बिल्कुल, सो ये वो भैन है जिदी सोशल मीडिया से तस्वीर बड़ी वायरल हो रही थी, और लगातार ही इन्हों की रोंदिया की तस्वीर वेख के साड़ियाँ भी अखा जिहड़ियां सीगियां वह भरदियां हुई नज़र आ रही सर, क्योंकि असी भी किसी बच्चे के पिता वहाँ तो नाल ही जदों इस भैन वालों दस्या गया कि 11 साल तो उसके बच्चों जोड़ा है वो नहीं मिलने दिता, तो उस तो बाद साड़ा भी फर्ज बनया कि यह खबर जी है वह नशर की जाए, जिसन लैके असी सचखंड श्री दरबार साहब पहुँचे, तो पहुँचने तो बाद इस भैन की जी सारी कहानी जी सुनी गई, और दसाया गया कि जिस तरह इन्होंने घर वाले का कतल किया गया, और नाल ही इन्होंने बच्चों मिलन नहीं दिता जा रहा, जिसन लैके गुरु रामदास साहब की अदालत पहुँचे सन, और गुरु रामदास साहब की अदालत दे विच देखो कितनी जल्दी इंसाफ होंदा है कि कुछ वीर संत सिपाही ग्रुप लुधियाने के दविंदर वीर जी अक्सर ही इन्हों असी मिलते भी रहने, इन्होंने फोन किया तो ये अचानक ही दरबार साहब से गए, और इन्हों वालों आश्वासन दिता गया कि असी इन्हों की भैन के घर जावे, तो इन्हों के सहुरे परिवार के नाल गलबात करा, कि इन्हों मसला जो है वो हल करवाया जाए।
होएगा, अगर जो नहीं होएगा तो उच्च अधिकारियों को मिलकर जो बनती कार्रवाई है वह परिवार से जरूर करवाई जाएगी। इस भैन जोड़ा है वह जरूर इंसाफ जोड़ा है वह दवाया जाएगा। हालांकि नवरात्रा के दिन चल रहे हैं, 11 साल बाद भगवान रामचंद्र जी भी जोड़े वो अपने घर पहुँचे सन, शायद इस भैन का जोड़ा है वनवास हूँ कुछ समय बाद जोड़ा है वह खत्म होएगा तो अपने परिवार के नाल जोड़ा है वह जरूर पहुँचने गए। हाँ जी बीजी की कहना चाहोगे? मैनू नहीं पता पर गुरु रामदास सच्चे पातशाह का एक घर आ, मैं वड्डियां भागां वाला समझांगा अपने आप नूं कि भैन की मदद करा और वादा करदा गुरु रामदास के घर कि इस वारी यह दिवाली अपने बच्चों वेखेगी। एक गुरु रामदास के चरणों के मैं कह के इन्ना करदा वा, जब तक नहीं बैठेगी तद तक वीर मेरे मैं चैन नहीं बहिंदा। भैन सही होनी चाहिए है बस, फिर खालसे दी आ फिर खालसा नाल भी खड़ेगा। नहीं लेकिन दविंदर जी मैं एक चीज़ नहीं समझता, वो सही हो चाहे गलत हो बच्चों का अधिकार ही माँ का सब तो पहला, जिन्हें उन्होंने पालिया जिन्हें उन्होंने पोषण किया। गुरप्रीत जी मैनू ना इत्थे तुसी गल कर रहे हो मेरे दिमाग च गल आ रही वा, जेकर ये भैन सही आ फिर दो मावां का रूप वेखण नूं मिल गया, एक वो माँ जिन्हें अपना पुत मारता, दूजी ये मावां जिहड़ी बच्चों लई तरस रही आ। अज मावां का दो रूप देख लिओ तुसी, स्यापा घर घर का एक ड्रामा जाऊँगा कहानी कर कर कि यह हूँ साढ़े पंजाबियों का स्यापा घर करका पै गया, वो कहानी कर कर कि पहुँची तो स्यापे घर घर पहुँच गए ने। इस करके गुरु रामदास के घर आइए, मैं बहुता कुछ नहीं कहना चाहता, बस इन्ना कहना चाहता कि गुरु रामदास सच्चे पातशाह मैनू समत बख्शन बल बख्शन कि यह भैन का परिवार मिला सका, इस बाद मैं कुछ नहीं कहना। जो सो बिल्कुल ये संत सिपाही ग्रुप लुधियाना तो वीर जी दविंदर जी उन्होंने साफ कहा गया कि इन्हों जरा है इंसाफ दवा के ही उन्होंने वालों चैन जो है लिता जाएगा। बहुत वही गल भी कर गई, जेकर भैन की कोई गलती ना भी हुई तो उन्होंने वालों परिवार के नाल बच्चों जी दिवाली जी है सवा जरूर मना मिलेगी, तो इस भैन के जोड़े अत्थर ने उन्होंने जरूर कितना कितने कीमत पैंती हुई भी नजर आए। कैमरामैन वंशधर गुरप्रीत सिंह, पंजाबी लोक चैनल अमृतसर साहिब। ये साढ़े को एक आई है दरखास्त आई है श्रीमती राजजीत कौर वालों आई है, ये सरदार साहब आए आ सिंह साहब आए आ, तो ये असं कार्रवाई करते हुए सी पी साहब में अगर असं भेज रहे हैं, तो जो भी कानूनों में कार्रवाई होगी वो जरूर कराएंगे। सर जैसा विंडो पटीशन की गई मुख्यमंत्री साहब उन्होंने भी भेजी जा रही है? जी बिल्कुल बिल्कुल जी, सी एम विंडो से भी असं अपलोड कर देंगे। तो सर कितों तक रिप्लाई जो आ जाता है? ये जो भी होएगा प्रोसैस कानूनों मुताबिक कार्रवाई जरूर करा, जो भी प्रोसैस है कानूनों मुताबिक उ करा। ठीक है।